अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं आपके साथ नूर फातिमा कुरैशी। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइन। माहौल दोस्त हाइड्रोजन की तरह साफ तवनाई के ज़रिए तैयार करना हमारी तरजीह है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो की जर्मन हम मनसब के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। जर्मन चांसलर का कहना था कि जर्मनी कैनेडा की हाइड्रोजन की पैदावारी सलाहियत को बढ़ाने में मदद करने में दिलचस्पी रखता है। निस्त से जायद कैनेडियन शहरी महंगाई के आगे बेबस। 26% कैनेडियन शहरियों का कहना है कि महंगाई का मुकाबला नहीं कर सकते। शहरियों की बड़ी तादाद ने मामलात ज़िंदगी बदल लिए। कनाडा के शहर प्रॉम्प्टन में शहरियों को सैलाबी सूरत हाल का सामना। एनवायरनमेंट कनाडा की जानिब से टोरंटो में शदीद बारिशों की पेशगोई। जुमरात को टोरंटो में मौसलाधार बारिशों का इम्कान। मोदी हुकूमत ने किसानों के साथ किए वादे पूरे नहीं किए। भारतीय किसान एक बार फिर सरापा एहतजाज। रुकावटें तोड़ कर नई दिल्ली में दाखिल। यासीन मलिक ने अदालत की कानूनी मदद की पेशकश मुस्तरद कर दी। रूसी हमले का खतरा। कीव में योम आज़ादी की तकरीबात पर पाबंदी। यूक्रेन का 45,000 से ज़ायद रूसी फौजी हलाक करने का दावा। रूस के यूरोप को गैस सप्लाई करने वाले पाइपलाइन बंद करने की धमकी। मज़ीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. Greenish hand sanitizer, na oily, na sticky, na badboo aur mukammal absorption. Aur haath narm, mulayim aur saaf. Aaj hi apni kareebi pharmacy se khareedein ya hamari website par order karein. www.greenish.com. Ghar mein sabki healthy life ke liye. مزید معلومات کے لیے وزٹ کریں اپنی قریبی فارمیسی یا ہماری ویب سائٹ www.greenish.com. ہیڈ لائنز آپ نے جانی، اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ یوکرین جنگ کے سبب مغربی پابندیوں کے تناظر میں روس سے گیس کی درآمد میں کمی یا تقریباً مکمل طور پر چھٹکارا حاصل کرنے کی صورت میں جرمن چانسلر نے اس کے متبادل کو محفوظ بنانے کی اپنی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ جرمن چانسلر اپنے دورے کے دوران کینیڈا سے گرین ہائیڈروجن حاصل کرنے کے لیے ایک طویل مدتی معاہدے پر دستخط کرنے والے ہیں۔ جرمن کار ساز کمپنیاں الیکٹرک گاڑیوں کی بیٹریوں کے لیے مادیات حاصل کرنے کی بھی خواہاں ہیں۔ کینیڈین وزیر اعظم کے ہمراہ مونٹریال میں ایک نیوز کانفرنس میں دونوں رہنماؤں نے تجویز کیا کہ ان کی ترجیح بر اعظم کی توانائی کے بحران کو حل کرنے میں مدد کے لیے کینیڈا میں سبز ہائیڈروجن کی طرح صاف توانائی کے ذرائع تیار کرنا ہے۔ یورپ کی توانائی کی کمی کو دور کرنے میں کینیڈا کی قدرتی گیس کے کردار کو مسترد نہ کرتے ہوئے ٹروڈو نے کہا کہ سینٹ جان یا کسی اور جگہ مایا قدرتی گیس برآمدی ٹرمینل کی تعمیر کے لیے ابھی تک کوئی واضح کاروباری معاملہ نہیں ہے۔ ٹروڈو نے کہا کہ قدرتی گیس کو مغربی کینیڈا کے گیس فیلڈ سے پائپ لائن کے ذریعے بحر اوقیانوس کے ساحل پر ایک غیر تعمیر شدہ لیکوفیکیشن ٹرمینل تک پہنچانا ہوگا۔ ٹروڈو نے کہا کہ یہ ایک مہنگا کام ہوگا اور ہو سکتا ہے کہ یہ یورپ کی صاف ستھری معیشت کی طرف تیزی سے منتقلی کے عزم کے پیش نظر سمجھدار سرمایہ کاری نہ ہو۔ جرمن چانسلر اولاف شولز 22 اگست اتوار کے روز 3 روز کے لیے دورہ کینیڈا کے لیے روانہ ہوئے۔
इस दौरे का सबसे अहम मकसद यूरोप की सबसे बड़ी मईशत के लिए तवानाई के तहफ्फुज को फरोग देना है। यूक्रेन जंग के सबब मगरबी पाबंदियों के तनाजर में रूस से गैस की दरामद में कमी या तकरीबन मुकम्मल तौर पर छुटकारा हासिल करने की सूरत में जर्मन चांसलर ने इसके मुतबादिल को महफूज बनाने की अपनी कोशिशें तेज कर दी हैं। कनाडा में उनकी बातचीत का अहम महवर कुदरती माया गैस की फराहमी होगा। हालांकि अभी यह वाज़ेह नहीं है कि आया ये सौदा जर्मनी की कलील मुद्दती जरूरियात को पूरा कर सकेगा या नहीं। कनाडा में कुदरती गैस के एक्सपोर्ट के लिए अभी तक कोई एलएनजी टर्मिनल तो नहीं है और ऐसी किसी नई सहूलियात की तामीर में बरसों लग सकते हैं। सन 2035 तक कुदरती ईंधन को मरहलावार खत्म करने के मंसूबों की वजह से जर्मनी की गैस की जरूरियात भी महदूद है। ताहम ग्रीन हाइड्रोजन जैसी काबिल तजदीद तवानाइयों पर करीबी तआवुन पर एक तवील मुद्दती मुहादे पर दस्तखत किए जाने की भी उम्मीद है। निस्फ से ज्यादा कैनेडियन कहते हैं कि वो बढ़ती हुई महंगाई का मुकाबला नहीं कर सकते। 3/4 कैनेडियन कहते हैं कि वो अखराजात के बारे में दबाव का शिकार हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। निस्फ से ज्यादा कैनेडियन कहते हैं कि वो बढ़ती हुई महंगाई का मुकाबला नहीं कर सकते। पोलिंग फर्म एंग्स रेड ने 8 से 10 अगस्त तक 2,279 कैनेडियन शहरियों का सर्वे किया जो एंग्स रेड फॉरम के मेम्बर हैं और उनमें से 56% को बुलंद अफराते ज़र और शरह सूद की वजह से अपने मामूलाते ज़िंदगी जारी रखने के लिए जद्दोजहद करना पड़ रही है। 5 में से 4 जवाब दहंदगान या 80% ने कहा है कि उन्होंने गुज़िश्ता चंद महीनों में किसी न किसी किस्म के अखराजात को कम किया है। 57% ने रिपोर्ट किया कि उन्होंने सवाब दीदी अखराजात को कम किया है। 3/4 कैनेडियन कहते हैं कि वो पैसे के बारे में दबाव का शिकार है, जबकि जुलाई में अफराते ज़र जून में 39 साल की बुलंद तरीन सतह 8.1 से कम होकर 7.6% हो गया, जिससे जाहिर होता है कि महंगाई 1 साल के दौरान पहली बार कम हुई है। खाने की कीमतों में गुज़िश्ता साल से 10% इजाफा हुआ है। अगर एक चीज़ है जिस पर तमाम कैनेडियन मुत्तफिक हैं, जैसा कि इस सर्वे से जाहिर हुआ है कि ग्रोसरी चेन्स कीमतों में इजाफे और अपने मुनाफे को बढ़ाने के लिए ऊंची अफराते ज़र का फ़ायदा उठा रही है। ज़रूरियात को पूरा करने में मदद करने के लिए 40% से ज़्यादा कैनेडियन कहते हैं कि वो बड़ी ख़रीदारी में ताख़ीर कर रहे हैं और कम ड्राइविंग कर रहे हैं। इस साल 32% ने सफरी मंसूबों को मनसूख या कम कर दिया, जबकि 1/4 से ज़्यादा ने अपने बजट को एडजस्ट करते हुए खैराती अतियात पर वापस जाने का इंतखाब किया। 19% ने कहा कि वो अपने टैक्स फ्री सेविंग अकाउंट्स और रिटायरमेंट सेविंग प्लान्स में शराकत को मौखर कर रहे हैं। कनाडा की मौसमियाती एजेंसी ने कहा कि टोरंटो में 30 से 50 मिलीमीटर की मकामी बारिश के साथ तेज रफ्तार बारिश और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्का है। मौसलाधार बारिश की वजह से सड़कों पर पानी जमा हो सकता है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा के शहर ब्रैम्पटन के मुतअद्दिद महलों के रहायशी शदीद बारिशों के सबब आने वाले सैलाब के बाद दलदली तहखानों और अमलाक को होने वाले दीगर नुकसानात से दोचार हैं। टोरंटो में मौसम का एक खसूसी बयान इस वक्त ख़त्म हो गया जब एनवायरनमेंट कनाडा ने शाम तक शदीद बारिश का मुतालबा किया। कनाडा की मौसमियाती एजेंसी ने कहा कि 30 से 50 मिलीमीटर की मकामी बारिश के साथ तेज़ रफ्तार बारिश और गरज चमक के साथ बारिश मुतवक्के है। मौसलाधार बारिश की वजह से सड़कों पर पानी जमा हो सकता है। नशेबी इलाकों और शहरी इलाकों में मकामी सतह पर सैलाब मुमकिन है। टोरंटो एंड रीजन कंजर्वेशन अथॉरिटी ने मशवरा दिया कि शहरी ग्रेटर टोरंटो एरिया में दरिया ज़्यादा बहाव और पानी की बुलंद सतह का तजुर्बा कर सकते हैं। ब्रैम्पटन और बैरी के करीब मुकामी तौर पर सैलाब की इत्तला मिली। उनके आसपास के इलाकों में 120 मिलीमीटर से ज़्यादा बारिश हुई। हफ्ता और इतवार के दरमियानी शब 250 मिलीमीटर तक बारिश रिकॉर्ड की गई। अगला मौसमी निज़ाम जुमेरात को टोरंटो में गरज चमक के बाद नुमाया बारिश ला सकता है। ब्रैम्पटन की शहरी इंतजामिया का कहना है कि उन्हें सैलाबी सूरत हाल से मुतालिक 67 शिकायात मौसूल हुई। माहिरीन का कहना है कि टोरंटो में 24 घंटों के दौरान 50 मिलीमीटर बारिश मुतवक्के है। भारत में किसान बीजेपी हुकूमत के जानिब से वादे पूरे न किए जाने पर सरापा एहतजाज हैं। पुलिस के जानिब से लगाई गई रुकावटें उबूर करते हुए दारुल हुकूमत नई दिल्ली में दाखिल हो गए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। भारतीय किसान मोदी हुकूमत की वादा खिलाफी और नाकिस पॉलिसियों के खिलाफ एक बार फिर सरापा एहतजाज हो गए। यासीन मलिक ने अदालत की कानूनी मदद की पेशकश को मुस्तरद कर दिया। गैर मुल्की खबर रसा इदारों के मुताबिक भारत में किसानों ने बीजेपी हुकूमत की जानिब से वादे पूरे न किए जाने पर मुजाहरे शुरू कर दिए और पुलिस की जानिब से लगाई गई रुकावटें अबूर करते हुए दारुल हुकूमत नई दिल्ली में दाखिल हो गए। पी के रोज मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में हजारों किसान एहतजाजी रैलियों की शक्ल में दारुल हुकूमत के करीब जमा होने के बाद
इकट्ठे होकर नई दिल्ली में दाखिल हो गए। ताहम हिफाजती इकदाम के तहत पुलिस की जानिब से लगाई गई रुकावटें किसानों का एहतजाज ना रोक सकी। भारतीय किसानों की नुमाइंदा तंजीमों की जानिब से पैदावार के लिए कम अज़ कम इमदादी कीमत की जमानत और कर्जों की मुआफ़ी समेत दीगर मुतालबात किए गए थे। ताहम हुकूमत ने बेशतर मुतालबात मानते हुए इकदाम का वादा किया था। किसान मुजाहरीन का कहना है कि 8 माह गुजरने के बावजूद हुकूमत वादे पूरे करने में नाकाम है। किसान मुजाहरीन ने दारुल हुकूमत में एहतजाज के दौरान झंडे और बैनर्स थाम रखे थे, जबकि शुरका वजीर आजम नरेंद्र मोदी के खिलाफ शदीद नारेबाजी भी करते रहे। वाज़ेह रहे कि इससे कबल अपने मुतालबात के लिए भारतीय किसानों ने तकरीबन 1 साल तक मुसलसल एहतजाज करके हुकूमत को मुज़ाकरात करने पर मजबूर कर दिया था, जबकि 26 जनवरी को भारतीय यौम जमहूरिया के मौके पर बीजेपी हुकूमत के मुतनाज़ा ज़रई क़वानीन के खिलाफ मुजाहरीन नई दिल्ली के लाल किले में दाखिल हो गए थे, जहां उन्होंने अपना परचम लहरा दिया था। दूसरी जानिब गिरफ्तार हुर्रियत रहनुमा यासीन मलिक को एक बार फिर जम्मू की अदालत में ज़ाती तौर पर पेश करने का मुतालबा अदालत ने मुस्तरद करते हुए उन्हें कानूनी मदद की पेशकश की। KMS का कहना है कि यासीन मलिक को दिल्ली की तिहाड़ जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए समात में पेश किया जा रहा है। यासीन मलिक के खिलाफ 4 भारतीय फिजाई अहलकारों के कत्ल के मुकदमे की समात जारी है। अदालत ने सितंबर के 3rd हफ्ते में अगली समात पर तहरीरी मौकफ पेश करने की हिदायत की है। यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव में रवां हफ्ते सोवियत यूनियन से यौम आज़ादी की सालाना तकरीबात पर पाबंदी लगा दी गई है। यूक्रेनी सदर ने यौम आज़ादी के तकरीब से कबल रूस के हमलों से खबरदार किया है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। यूक्रेन के दारुल हुकूमत कीव में रवां हफ्ते सोवियत यूनियन से यौम आज़ादी की सालाना तकरीबात पर पाबंदी लगा दी गई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रूसी हमले के खतरे के पेश नज़र जश्न की तकरीबात मनसूख की गई हैं। कीव के हुकाम ने शहर में बड़ी अवामी तकरीबात और रैलियों पर पाबंदी लगा दी है। यूक्रेन का कहना है कि जनूबी सरहद पर रूस ने कई इलाकों पर रॉकेट हमले किए। इस इलाके में यूरोप का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट भी वाकया है, जिस पर रूस की फौज काबिज है। सदर व्लादिमिर ज़ेलेंस्की ने यूक्रेन के 31वें यौम आज़ादी की तकरीब से कबल रूस के हमलों से खबरदार किया है। दूसरी तरफ रूस ने यूरोप को गैस सप्लाई करने वाली नॉर्ड स्ट्रीम गैस पाइपलाइन को 31 अगस्त से दोबारा बंद करने का ऐलान कर दिया। रूसी सरकारी कंपनी गैस प्रोम ने ऐलान किया है कि 31 अगस्त को नॉर्ड स्ट्रीम गैस लाइन को दोबारा 3 दिन तक मुरम्मत के लिए बंद कर दिया जाएगा। ये पाइपलाइन जुलाई में 10 दिन तक मरम्मत के लिए बंद रही थी। यूरोपियन ज़राए इसे रूस की जानिब से तंग करने का हरबा करार दे रहे हैं। उनका कहना है कि जुलाई में जब गैस बंद की गई थी तो ना सिर्फ उससे तवानाई की कीमतों में इजाफा हो गया था, बल्कि उसके बाद गैस की सप्लाई भी कम कर दी गई थी। ख्याल रहे कि यूरोपीय ममालिक में सबसे बड़ी मईशत वाले मुल्क जर्मनी को नॉर्ड स्ट्रीम पाइपलाइन से गैस सप्लाई की जाती है। दूसरी जानिब गैस प्रोम के इस ऐलान के बाद जर्मनी ने अपने हाँ मौजूद न्यूक्लियर पावर प्लांट्स को जारी रखने का ऐलान कर दिया है। यूक्रेन की फौज के सरबराह ने कहा है कि रूस से जंग में अब तक यूक्रेन के 9,000 फौजी हलाक हुए हैं। यूक्रेनी फौज के सरबराह ने फौजियों की हलाकत से मुतालिक मजीद तफसीलात नहीं बताई। अलावा अजी यूक्रेनी फौज ने जंग में रूसी फौजियों की हलाकत की तादाद 45,000 से ज़ायद बताई है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रूस की जानिब से जंग में रूसी फौजियों की हलाकत से मुतालिक कोई बयान नहीं आया है। रूस ने रवां बरस 24 फरवरी को यूक्रेन पर हमला किया था। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलवक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी। सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द नोटिफिकेशन बटन।